एक पेड़ लोगों को ऑक्सीजन दे रहा होता है और लोग ऑक्सीजन ले रहे होते हैं। तभी कुछ लोग बोलते हैं काटो इसे, ये रोड के बीच में आ रहा है। फिर एक आदमी कुल्हाड़ी से पेड़ काटने लगता है। तभी एक आदमी वो कुल्हाड़ी पकड़ लेता है और बोलता है अरे मत काटो इसे, ये हमें फ्री की ऑक्सीजन देता है। तो एक आदमी बोलता है एक्चुअली हमें फ्री की ऑक्सीजन पसंद नहीं है, हम पैसे से खरीद लेंगे, और उस लड़के को भगा देता है और पेड़ काट देते हैं। फिर ऐसे ही करते करते वो बहुत सारे पेड़ काट देते हैं। पेड़ कटने की वजह से लोगों को ऑक्सीजन नहीं मिलती और लोगों को सांस लेने में बहुत दिक्कत आती है। फिर कुछ सालों बाद दुनिया